أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم students I'm Dr. Ghulam Ahad and you are watching Dr. Ahad Academy As you students then the book topic the Charles Law देखिए बाबू the Charles Law definition go the statement explain to the Charles Law the part of mathematical formula to explain to experimental verification include the देखिए how last बाबू का the charles law the para graphical representation explain to super topic of the charles law charles law students for 1787 ke french physicist jacques charles the gas nature study ko out the gas the nature study ko wala the past the chukde the khabar ho ga chi the gas ko volume de the absolute temperature directly proportional yani the volume of the temperature relationship explain ko padi lagi khudira para the pressure chide aga constant ho sa no jacques charles da khabar kavi chide yo gas volume ba the temperature directly proportional vi compression the gas constant दिलाते मिले शी चार्ल्स ला इन स्टेटमेंट दादा ने वॉल्यूम ऑफ अ गिवन मास ऑफ अ गैस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एब्सोल्यूट टेंपरेचर एट कांस्टेंट प्रेशर कपरस का मुसरा दे सिस्टम प्रेशर कांस्टेंट भी तो द सिस्टम जो को गैस दे द वॉल्यूम जिदे अब द टेंपरेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब दारे क टेंपरेचर इंक्रीज की ही नो द गैस वॉल्यूम में इंक्रीज की और क टेंपरेचर डिक्रीज की ही द गैस वॉल्यूम में डिक्रीज की मैथमेटिकल फॉर्म तो मुक्त दे स्टडी को आम सर दारे जी वॉल्यूम ऑफ अ गिवन मास ऑफ अ गैस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेंपरेचर एट द प्रेशर केप्ट कांस्टेंट यानी वॉल्यूम जिदे that temperature directly proportional no mugli kale shu qv is equal to kt k jo kunde da proportionality constant de dit charles constant mobility ya k is equal to v over t both side jo kunde pt bare ko divide ko uda rashi k mean constant is equal to v by t volume over temperature us dant ke कमोगुरु नो केच कुंदे द कांस्टेंट दे द कांस्टेंट बराबर दे द वॉल्यूम रेशियो टेंपरेचर तले मतलब दा रे कफरस का जम सरा यू सिस्टम दे पर सिस्टम के मुसर वॉल्यूम आगा द व्यूवन दा चेंज ही यू वी टू दा यानी वॉल्यूम वी वन दे या मतलब आफ्टर सम टाइम बाद दे वी टू द चेंज हो वरी चिकल टेंपरेचर द टी वन द चेंज की गी टी टू दा टेंपरेचर की इंक्रीज रही तो वॉल्यूम की वह इंक्रीज रही तो टेंपरेचर दैट वी वन ना कटी टू द चेंज की तो वॉल्यूम में वी वन ना वी टू द चेंज की तो हम लिख रहे हैं कि वी वन ओवर टी वन इज इक्वल टू वी टू बाय टी टू इज इक्वल टू वी एन बाय टी एन एंड सो ऑन दैट हम सर चेक करते रहे हो बल मैथमेटिकल फॉर्म डाले द चार्ल्स लॉ कहते हैं यू बल स्टेटमेंट डाले of the statement to say that the ratio of volume and temperature of a given mass of a gas is constant at constant pressure the khabar kavi che the ratio of volume and temperature the volume of the temperature to come ratio da the gas da para da sami da constant bashar di che pressure sami da constant نو دا موستاس تو پروف کو چې آیا څنګه چې کوم دې یو گیس والیوم او د ټمپریچر ریشو چې دې دا کانسټنت راځي کمپریشن کانسټنت دا موستره میتھمیټیک نو اوس موږ کله دا ایکسپریمنټل ویریفیکیشن ته ګورو ایکسپریمنټل ویریفیکیشن مطلب دا چې آیا واقعي د ټمپریچر انکریز کی دوسر والیوم انکریز کیږي یا د ډیکریز کی دوسر والیوم ډیکریز کیږي ناګر پاره کې دی یو ایکسپریمنټ एक्सपेरिमेंट द वेरिफिकेशन दारे सपोज द हम उसमें सिलेंडर दे पर इस सिलेंडर की जो कुंडे नो दम देखिए गैस ब्रोथ दे
अदगे सवालियों चीजें में अक्सर है अगर वी वन में तभी के चिकन टेंपरेचर दे अगर टी वन उस पर्टिकुलर की सुंदर इंक्रीज वाले टेंपरेचर चीजें अगर हाई शो इंक्रीज शो नुदर सके द गैस चिपको मॉलिक्यूल की दाबो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुआ और जिकल काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज की ये दो कोलिजन कर दे होगा सरा नुदा बेस्ट टेंशन दे दा चूंकि फ्रिक्शन लेस दे दावा मूव करी टुवर्ड्स अपवर्ड पास पर पिस्टन जी और दर से की द गैस वॉल्यूम चीजे कता सो बोले नंबर आ जी वी2 विच चेंज इन टेंपरेचर फ्रॉम टी1 टू टी2 टेंपरेचर द टी1 ना T2 the change of the volume, the V1, the V2. So, we can tell that the diagram is the cylinder is the volume, the agasa shave, the agasa shave, the increase shave, the volume. What's the thing we know is the ratio of volume and temperature. For a given mass of a gas, the constant V, the pressure constant. We know that V1 by T1 is equal to V2 by T2 is equal to V3 by T3 and so on. आय अदा खबर क्लियर ना कता सो दे डायग्राम को मोरे परे किदा सो सिलेंडर परे सिलेंडर की दा जो कंप्लीट द केस मॉलिक्यूल्स दी द दे गैस जो को वॉल्यूम पे वी1 आगा फर्स के बराबर दे 95 मिलीलीटर दो प्रेशर को दे दे गैस वॉल्यूम दे और टेंपरेचर जो टी1 दे आगा दे 135 केल्विन दा उस टेंपरेचर होम द शर्त के दा जो कंप्लीट दे लो a second cylinder re padhi kita sudo re che temperature the 135 da 189 kelvin te high shave re increase shave re udar se ki volume the 195 da 273 milliliter te che kapre rava hum se wash shave re ya further kata sudo re this cylinder da the padhi ki temperature ki 3 ha increase shave re 378 kelvin da ये पदे टेंपरेचर की इंक्रीज रहा है नो वॉल्यूम द वी2 द वी3 ते आ इंक्रीज हो रहे और 546 मिलीलीटर रहा है 546 मिलीलीटर आ गई इंक्रीज तो कहता सुबो नहीं ये खुद रे डायग्राम में बदल गई जो वॉल्यूम टाइम टू टाइम इंक्रीज की गई मॉलिक्यूल पर मस स्पेस सेवा की बंदा ना टेंपरेचर से की गई आगा हम इंक्रीज हो रहे उस मुकुल छ आया कर के वॉल्यूम इंक्रीज हो रहे टेंपरेचर इंक्रीज हो रहे तो आया द दे वॉल्यूम अब द टेंपरेचर चेक कम रे शुड अप कांस्टेंट प्रेशर बने द कांस्टेंट आउट करे दे रे पर द हम द सिंपलीफाई करो अरे कि मुक वैल्यूज पुट करो वी वॉच कम दे 195 मिलीलीटर दे डिवाइड बाय टेंपरेचर 135 परसेंट चिप दी जी की सब सरदार इक्वेशन दे अरे कि मुक वैल्यूज पुट करो नो वी 195 T1 135 इदा मुक सिंपलीफाई मुदा बनाशी 1.44 मिलीलीटर पर किलो यानी 1.44 मिलीलीटर पर किलो जी कुते दा जमु से दे रिजल्ट आले सेकंड का मुक वैल्यू सुन को जे V2 दे 273 डिवाइड बाय 189 टेंपरेचर जिदा सिंपलीफाई को 1.44 मिलीलीटर पर किलो दा हम तो राजी कमु कदी V3 T3 कुरु तो V3 जो कुंडे 546 थे और V3 जिसे आगे 378 है ताकि सिंपलीफाई के दम रहती 1.44 मिलीलीटर पर किलो कथा सुन तो रहे जल्दी तो चिकन रिजल्ट थे 1.44 मिलीलीटर पर किलो आप ऐसा हो चुके हैं उससे अगर सेम है तो ये मतलब दार चीज V कम रेशो दा अगर सभी दाब कांस्टेंट रहती है कंप्रेशन से भी देखा बेमुसले ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ग्राफ मोस मुकदा अशुकवी चे वॉल्यूम और द प्रेशर पमंस के कम का ग्राफ ब्राको बुदा ग्राफ में बिल्कुल मुक स्ट्रेट लाइन है पर एक्स एक्सिस माने मुक टी रास्ते रे और वाई के पर वाई एक्सिस माने मुक वॉल्यूम रास्ते रे तो कतर पूरी 10 टेंपरेचर इंक्रीज की थी 10 वॉल्यूम इंक्रीज की तो दर तक के हम सा दागला का बिल्कुल स्ट्रेट लाइन द स्ट्रेट लाइन मतलब दा रे ची कल टेंपरेचर इंक्रीज के वॉल्यूम इंक्रीज की टेंपरेचर डिक्रीज के वॉल्यूम से की दे बार डिक्रीज की बताओ तो सलाह दे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन और चार स्लाब उस से के भी चार स्लाब द वॉल्यूम और द टेंपरेचर रिलेशनशिप एक्सप्लेन के भी फॉर अ गिवन मास ऑफ अ गैस बशर्त के प्रेशर से भी दे बकाज भी बताओ तो सलाह दे टॉपिक जाके मैथमेटिकल फॉर्म दा दे
pyramidal application and graphical representation. Inshallah, next time to the Bhumakura. The one topic they have a day, if God knows Allah. But how about the Puri? Ijazat Akhlaq, Allah Fawad.